बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों की हालत तबीयत से ठीक है। उम्मीद करे सारे मेरा ठीक ठाक हो सुते तबीयत से ठीक हो सी। दोस्तों आज थोड़े वास्ते लेके आए हैं रूसी बिलारस 510 ट्रैक्टर फॉर सेल मॉडल 2014। दोस्तों अपने के काबले ते अपने रंग रूप है दोस्तों ट्रैक्टर मौजूद है। डीजल पंप सिर्फ चाबी लगी है। ट्रैक्टर टोटल बंद है। ट्रैक्टर मालिक का कहना दोस्तों डीजल पंप सिर्फ खुला है, बाकी ट्रैक्टर टोटल बंद है दोस्तों। 2014 मॉडल अपने के मुकाबले ते अपने रंग रूप दोस्तों ट्रैक्टर मौजूद है। लुक वाइज थोड़े सामने दोस्तों वीडियो ने एंड तक ला ताकि दोस्तों दोनों वीडियो मुकम्मल जानकारी दी जाए। मसलन मालिक का नंबर ट्रैक्टर की मुकम्मल लुक मसलन डिमांड वगैरह कंडीशन वगैरह ठीक है। वीडियो दोस्तों शुरू करने तो पहले साड़ी गुजारिश है भी साढ़े यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब मार लो और वीडियो लाइक शेयर कर लो ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों 2014 मॉडल ट्रैक्टर है। अपने के मुकाबले ट्रैक्टर मौजूद है दोस्तों। तहसील मैलसी है, ज़िला व्याड़ी ट्रैक्टर मौजूद है दोस्तों। 2014 मॉडल है। अपने के मुकाबले ते अपने रंग रूप पे माल का कहना मौजूद है। मजबूत दोस्तों इन बंपर भी लगे हुए तो मजबूत इन हुक भी लगी हुई दोस्तों तुम भी कोई ट्रैक्टर या कोई औजार सेल करना चाहते हैं साढ़े चैनल के थ्रू सेल कर सकते हैं। साढ़ा नंबर दोस्तों नोट कर लो 0335 087 60 28 0335 087 60 28। ये साढ़ा दोस्तों व्हाट्सअप नंबर है। इस ते व्हाट्सअप ते तस्वीर 8 सेंड कर दिया सानू दोस्तों। थोड़ी वीडियो लगा दी असी वीडियो लगाएंगे दोस्तों कोई चार्जेस नहीं बिल्कुल फ्री। MTZ 50 बिलारस 510 इन्हें ट्रैक्टर दोस्तों फार सेल इस चैनल तो वीडियो वेखने मिलती रहनी। चैनल तो दोस्तों नहीं उन्हें साढ़े यूट्यूब चैनल मारो सब्सक्राइब तो मजेदार आज दिखने वीडियो शुरू। बहावलपुर का दोस्तों नंबर लगा हुआ है, कापी क्लियर है। अपने के मुकाबले थे अपने रंग रूप में दोस्तों ट्रैक्टर मौजूद है। बंद ट्रैक्टर सिर्फ डीजल पंप खुला है दोस्तों। मालिका का कहना है टोटल रंग अपना है। मजबूत इन हुक लगी हुई है, मजबूत धक्के वाला दोस्तों इन बंपर लगा हुआ है। सीधा पदर ट्रैक्टर है, जिम्मेदार दोस्तों ट्रैक्टर चला हुआ है, किधर शोरूम वगैरह तो नहीं खड़ा ठीक है। जिम्मेदार दोस्तों ट्रैक्टर चला हुआ है, जिम्मेदार दे मौजूदा लोकेशन घर खड़ा है ठीक है। जिम्मेदार चला आ चेक करो दोस्तों वीडियो च मजीद चेक करो दोस्तों कमाल का ट्रैक्टर है। मैं कहना मैनू दोस्तों जाती तौर बहुत पसंद आया। टायरां दे पॉइंट दोस्तों थोड़े सामने ने, रिम बिल्कुल बेदाग है। मेरे हिसाब से दोस्तों ट्रैक्टर बनता गया है तकरीबन 14 काने। इवेंट ट्रैक्टर की कंडीशन है ना चेक करो। दूसरी साइड दोस्तों 14 मॉडल है ठीक है। मालिक का नंबर भी दोस्तों तुम स्क्रीन ते शो ही उसी नंबर लगा हुआ कापी क्लियर है। तहसील मैलसिंह जिला व्याड़ी ट्रैक्टर मौजूद है दोस्तों। जिस बिरा लेना है मालिक नाल राबता करके मजीद मालूमात ले सकते दोस्तों। गल करिए दी डिमांड दी ते मालिक दी डिमांड कर रहे हैं दोस्तों 38 लाख रुपया। मौके ते कमी पेशी हो जैसी मजीद मालिक नाल राबता करके तो दोस्तों मजीद मालिक नाल राबता करके तो मालूमात ले सकते हैं दोस्तों। इस वीडियो ने चाहना इजाजत ते अगली नई वीडियो थोड़े नाल हाजिर हुसैन तो भाई मुजफ्फर ते यूट्यूब चैनल रथ ट्रैक्टर फॉर सेल। तो जिस बंदे दोस्तों खासकर रूसी सेल करना साढ़े नाल लाजमी रब्ता करना इंशाल्लाह तो ट्रैक्टर भाई सेल करवाएंगे। चेक करो दोस्तों 2014 मॉडल पिछले टायर इन्हें दे टायर ने पॉइंट दोस्तों खुद बना सकते हो। रिम बिल्कुल बेदाग है। हम दोस्तों इन दोनों बैक लुक चेक करने रिम है दोस्तों इन मजबूत हुक लगी हुई है, चेसी पतरी वगैरह बैक लुक दोस्तों चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।